आइए। लड़की छोड़िए। एक्सक्यूज मी जी, आपका नाम क्या है? मेरा नाम करण है। अच्छा करण जी, ये बताइए हमारे इंडिया में ना हाँ। युवा लड़कों को रसियन लड़कियां ज्यादा पसंद है, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे? देखो, मैं तो रसियन के सख्त खिलाफ हूँ। मैं तो सबको बस यही कहना चाहूँगा कि स्वदेशी छोड़िए, देसी अपनाइए और ओ माई गॉड की जगह हाय दैया ओ मोरी मैया बुलवाइए। एक नंबर के छिनरा।